Hello guys, welcome to my channel back. In this video, I'm going to teach you chapter number 3 force, work and energy. So force, work and energy अब हम इस PowerPoint presentation में सीखने वाले हैं. So let's go to our first slide. टाइप्स ऑफ फोर्स. सो हमारे नेचर में बहुत टाइप्स ऑफ फोर्सेस होते हैं, जैसे फ्रिक्शन फोर्स, ग्रेविटी, मैग्नेटिक फोर्स, अप्लाइड फोर्स, बाइंडन फोर्स, टेंशन फोर्स, ड्रैग फोर्स एंड स्प्रिंग फोर्स. सो कितने सारे टाइप्स ऑफ फोर्स है? 8 टाइप्स ऑफ फोर्स है. सो इन फोर्स में हम सिर्फ 2 फोर्स सीखने वाले हैं, जो है फ्रिक्शन फोर्स एंड ग्रेविटी फोर्स. सो लेट्स बिगिन. Introduction. A push or pull is involved in many things that we do in our day-to-day lives. Let us learn more about push and pull. अब जो push and pull होता है वो बहुत चीज़ों में इन्वॉल्व होता है हमारे डे टू डे लाइफ में, और वो हम अब और सीखेंगे push and pull के बारे में. ठीक है. Force. So first question is, what is force? A push or a pull acting on an object is called force. Force can be used to do the following things, like force can be used to move an object. Example, moving a trolley. आप जब शॉपिंग मॉल्स में जाते हो तो आप फोर्स से वो ट्रॉली को मूव करते हो. ओके, सो ये जो फोर्स है आपके डे टू डे लाइफ में आता है. And second is, force can be used to stop an object from moving, like catching a ball. अब जब कैच करते हो तो आप कैच करते हो ना बॉल, उसमें फोर्स हो लगता है. Force can be used to change the direction of moving of a movement. एग्जाम्पल, किकिंग बॉल. जब आप एक बॉल को किक करते हो तो वो कभी भी डायरेक्शन चेंज कर सकता है. यस. Fourth is, force can be used to change the shape of the object. अब जब रोटियां मम्मी बेलती है तो वो सर्कल से बेलती है, और वो फोर्स लगाती है ना, इससे वो जो शेप है वो फोर्स से चेंज होता है, वो सर्कल बन जाता है ना. Gravity force and friction force. There are many types of force in nature. Let us learn about two forces such as gravity and friction. हम आज gravity and friction force सीखेंगे. Gravity. When anything is thrown up, it is come down after covering some distance. This is due to force called gravity. Force that pulls downwards towards the center of the earth is called gravity. आप आपने देखा है. आप एग्जाम्पल देखो, आपने एक बॉल है उसे पुश किया है, सो वो क्या पूरी अर्थ का चक्कर गोल घूमते ही रहेगा? नहीं ना, वो स्टॉप हो जाएगा, थोड़ा सा डिस्टेंस कवर कर लेगा एंड स्टॉप हो जाएगा. क्यों? ये एक फोर्स है, उसका नाम है ग्रेविटी. ये ग्रेविटी की वजह से होता है. फोर्स दैट पुल्स ऑब्जेक्ट डाउनवर्ड्स टूवर्ड्स द सेंटर ऑफ द अर्थ इज कॉल्ड ग्रेविटी. अब आपने मारा तो वो डाउनवर्ड जाएगा, नहीं तो थ्रूवर्ड जाएगा, वो अपवर्ड्स नहीं जाएगा ना. It is the Earth's gravity that keeps us the ground. This is because Earth's gravity pulls everything towards its center. अब देखो, अर्थ है ना, ग्रेविटी होती है जो हमें नीचे रखती है, ग्राउंड में रखती है, और अर्थ में ना ग्रेविटी होती है. अगर हमने कंपेयर किया मून से, तो मून में 1/6 ग्रेविटी होती है, जो कंपेयर किया अर्थ से तो लेस होती है. इसके वजह से जो अर्थ है ना वो हमें डाउन ही रखती है, क्योंकि वो ग्रेविटी सब कुछ थ्रूवर्ड्स इन द सेंटर पुल करती है. Sir Isaac Newton was the first person to describe the force of gravity. सर आपको पता होगा, सर आइजैक न्यूटन जो पहले इंसान थे जिन्होंने डिस्क्राइब किया फोर्स को. एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि अब मैं आपको एक घटना बताती हूँ जो इनके साथ हुई थी, एंड उसी से उन्होंने जो हम ग्रेविटी उन्हें फाइंड किया था. सो वो एक बार खेल रहे थे एंड उन्हें लाइक वो थक गए, इसलिए वो एक पेड़ के नीचे आ गए, एंड उसी समय एक एप्पल उनके सर पे गिरा, एंड उन्हें लगा, एक लाइक क्वेश्चन आया उनके मन में कि ये एप्पल नीचे क्यों आया, ऊपर क्यों नहीं गया. सो ऐसे ही बहुत साल की मेहनत रिसर्च से उन्होंने फाइंड किया कि ये ग्रेविटी के वजह से होता है. ग्रेविटी हर चीज़ ऊपर नहीं नीचे लाती है. नेक्स्ट
is friction. When an object moves on a surface, it is stopped after covering a center distance. This is due to the force of the object. आपको पता है एक ऑब्जेक्ट है, एक सरफेस पे आपने लाइक पुश कर दिया, सो एक आफ्टर कवरिंग अ सेंटर डिस्टेंस वो क्या कर देगा, स्टॉप कर देगा. दिस इज टू द force of the object. The force acts between the object and the surface to either slow down the object or stop it completely is called force of friction. अब आप देखो, मैं 2 एग्जांपल्स देती हूँ. अगर आपने एक बॉल को किक किया तो वो पहले तो वो स्लो डाउन होगा और दूसरे एग्जांपल आपने वापस बॉल किक किया, नहीं तो वो स्टॉप हो जाएगा. इसमें क्या होता है, जो फ्रिक्शन फोर्स है वो पहले तो बॉल को, नहीं तो वो बॉल को स्लो डाउन करेगा, नहीं तो पूरा ही स्टॉप कर देगा. सो is due to a force of friction. Objects between smooth surface such as ice have less friction, where objects with rough surface such as carpets or grass field have more friction. अब देखो, जो हमारा जो आइस स्लाइड होती है ना, आग पे हम स्केटिंग करते हैं, बर्फ होती है ना, स्केट्स करते हैं हम, सो वहाँ पे क्या हम अच्छे से एकदम स्मूथली कैसे ये करते हैं, मैं स्केट्स या किस वजह से करते हैं, क्योंकि वहाँ पे लेस फ्रिक्शन होता है, जिससे हम उधर स्मूथ से ये कर सकते हैं. एंड जहाँ पे आपने देखे थे कारपेट्स और ग्रास होता है ना, वहाँ पे ज़्यादा फ्रिक्शन होता है, इसकी वजह से हम उधर स्केट नहीं कर पाते ठीक से ना. एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल आप देख सकते हो, जहाँ ठंड वाली जगह होती है, बहुत ठंड होती है ना, तो पानी वो बर्फ़ हो जाता है, तो उसमें बहुत टूरिस्ट लाइक स्केट्स करते हैं. वो किसके वजह से, क्योंकि वहाँ पे स्केट किस वजह से कर पाते हैं, क्योंकि वहाँ पे लेस फ्रिक्शन होता है, क्योंकि ग्रास एंड फील्ड्स में ज़रा ज़्यादा होता है. एनर्जी. So what is energy? Energy is the ability to do work. All living things need energy to live. We need energy to eat, play, run and walk. अब देखो, जो एनर्जी ने एक एबिलिटी होती है हमें काम करने की एबिलिटी होती है, यू नो, ऑल लिविंग थिंग्स को चाहिए होती है, क्योंकि उस एनर्जी से हम खा सकते हैं, खेल सकते हैं, भाग सकते हैं, चल सकते हैं. एंड एनर्जी से आप देख सकते हो, मैंने एक एग्जांपल इधर पिक्चर दिखाया कि वो एक पर्सन है, वो एक चीज़ को पुल कर रहा है, पुल कर रहा है, एंड वो बस लाइक ये कैसे कर पा रहा है, वो उसे एनर्जी से कर पा रहा है ना, बिना एनर्जी की ये नहीं कर पाता वो. सोर्स ऑफ एनर्जी. सन इज द सोर्सेस ऑफ एनर्जी. आपको पता है कि सन सोर्स ऑफ एनर्जी है, एंड मैं इधर पिक्चर दिखाया तो एक सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, ओशन एनर्जी, सो बहुत सारे एनर्जी, हॉट स्प्रिंग, बहुत सारे एनर्जी आपको दिख रहे हैं ना. सन. The sun is the main source of energy on the earth. The energy that we get from the sun is called the solar energy. अब आपको पता ही होगा, सोलर पैनल्स आपको पता है, वो सोलर पैनल्स किससे चलते हैं, इस सोलर एनर्जी से ही चलते हैं. एंड जो जो सन है ना, वो मेन सोर्स होता है एनर्जी का. वैसे ही ये जो एनर्जी है ना, वो हमें सन से क्या देती है, वो हमें देती है सोलर एनर्जी. एंड उसी के ही 2 सबसे मेन भाग होते हैं, वो होते हैं लाइट एंड हीट. तो हम लाइट एंड हीट के बारे में सीखने वाले हैं. सो फर्स्ट इज लाइट. The sun is the main source of natural light. Sunlight is used by plants for photosynthesis. It can be used to generate electricity. अब ना जो लाइट है ना, वो ना प्लांट्स है ना, उसके फोटोसिंथेसिस के लिए यूज करता है वो, जिससे वो ग्रो होता है. एंड ये ना जनरेट इलेक्ट्रिसिटी के लिए भी काम आते हैं. सोलर पैनल्स आपको पता है ना, सोलर पैनल्स, वो जो सोलर एनर्जी आती है उससे वो लाइट भी जनरेट करते हैं. सो वो लाइक सोलर एनर्जी आपको मिलती है. सेकेंड इज हीट. द सन इज ऑल्सो द मेन सोर्स ऑफ हीट. द हीट फ्रॉम द सन कैन बी यूज टू हीट वाटर, कुक food through solar cookers and heat water from solar heaters respectively. अब आपको पता ही होगा, जो सोलर हीटर, सोलर कुकर्स है ना, वो जो हीट है ना उससे कुक करते हैं. अब आपको पता है, जब बहुत ठंडी हो तो गर्म पानी के लिए ये जो सोलर हीटर्स है हम उसका भी यूज़ करते हैं. एंड अब कुक करने के लिए भी हम सोलर कुकर्स की यूज़ करते हैं. सो इट्स लाइक सन के ये जो मेन ये है लाइट एंड हीट, ये हमें बहुत यूज़फुल होता है हमारे डे टू डे लाइफ में.
एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, सोलर एनर्जी ये अपनी सोलर एनर्जी दे रहा है, प्लांट्स ग्रो हो रहे हैं, इट्स लाइक विंड एनर्जी, सो इट्स हैपनिंग लाइक दैट. And guys, this is some reference that I used to make my PowerPoint. Thank you guys for watching my video. Please like my video and please subscribe to my channel. If you have some question, please write down in the comment box. I will very happy to answer your questions. Bye.